Hello students, today we are going to study the chapter The Browning Version of our book Horned Bill. This chapter is a short extract from the play The Browning Version written by Terence Rattigan. It is a one-act play set in a school. There are three characters in the play, Taplow, Frank and Mr. Crocker Harris. Taplow is 16 years old student. Frank is a young teacher and Mr. Crocker Harris is a middle-aged schoolmaster. Taplow has arrived in the school to do extra work for Mr. Crocker Harris. He meets Frank and they both engage in a conversation while Taplow waits for Mr. Harris. Later enters Millie, Mrs. Crocker Harris, who talks to Taplow. Taplow is a boy aged 16 who arrives at the school to do extra work for Mr. Crocker Harris, his teacher. He meets another teacher, Frank, and engages in a conversation with him while waiting for Mr. Harris. Frank is another teacher in that school who is young in age. Mr. Crocker Harris is middle-aged. Frank saw Taplow and asked his name and in which class he studies. Taplow answers him and tells him that he studies in the lower fifth standard and he cannot specialize until he gets his division removed. Frank asked him whether he got the remove or not, and Taplow replied that his master, Crocker Harris, doesn't reveal the information like other masters. यहाँ जो remove word use किया गया है, it's the same as इसको promote बोलते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ results मिलते हैं, like that. Frank asked if Mr. Crocker Harris doesn't reveal the remove earlier like other masters. Taplow tells him that he already knows how Mr. Harris is. Frank supposes that there is a rule that the from results should be revealed on the last day of the term. Taplow agrees and told him that Mr. Harris follows it very seriously. Frank says that he does not follow it, but still, Taplow should wait until tomorrow to know his result, to which he agrees. Now, यहाँ Taplow बताता है कि Mr. Harris जो है वो जो result है वो पहले नहीं बताते, on the day itself वो उसको reveal करते हैं, जिसको फ्रैंक कहते हैं कि वो ऐसा नहीं, वो तो शेयर कर देते हैं, बट क्रॉकर हैरिस काफ़ी सीरियस हैं इसको लेके, रूल को लेके, और वो रिजल्ट को पहले डिस्क्लोज नहीं करते हैं. फ्रैंक आस्क्स टैपलो अबाउट व्हाट रिमूव ही इज इंटरेस्टेड टू टेक फर्दर एंड ही रिप्लाइज साइंस. फ्रैंक टेल्स हिम दैट दे हैव सम लेजी स्टूडेंट्स इन साइंस, टू विच टैपलो clarifies that he is interested in the subject, that is why he wants to take it. Now Frank उससे पूछते हैं कि result मिलने के बाद वो आगे जो specialization है वो क्या subject choose करेगा, तो वो बोलता है कि science. Now Frank बताते हैं कि कुछ lazy students भी science opt कर लेते हैं, जिसके जवाब में Taplow कहता है कि वो science में इंटरेस्टेड है, इसलिए वो ये सब्जेक्ट चूज कर रहा है. फ्रैंक टेल्स हिम दैट ही इज नॉट इंटरेस्टेड इन साइंस विच ही वॉज टू टीच इन द स्कूल. फ्रैंक बताते हैं वो खुद साइंस के टीचर हैं और बताते हैं कि उन्हें साइंस में कोई इंटरेस्ट नहीं है. टैपलो थिंक्स दैट द सब्जेक्ट दैट फ्रैंक टीचेज इज स्टिल अ गुड डील देन द बुक ही इज करेंटली reading. Upon asking about the book, Taplow tells him about the name of the author and the book, the Silas author and the Agamemnon book. Now Taplow batata hai ki science
कुछ भी हो इंटरेस्टिंग है, लेकिन जो अभी वो बुक पढ़ रहा है उससे तो बेटर ही होगा ना। वो जो बुक और नाम पूछा जाता है तो बताता है कि एसाइलस ऑथर द्वारा लिखी गई ये बुक है और बुक का नाम एगमेमन है। Now, Taplow further shares his views about the Agamemnon. He thinks the plot is good, but the way those Greek words are taught to them combined together is useless. जो बुक है वो एगमेमनन की जो है वो उसकी कहानी तो अच्छी है, बट उसमें वो जो ग्रीक्स के वर्ड्स उनको जो सिखाए जाते हैं वो यूजलेस हैं। मे बी वो लैंग्वेज उसे पसंद नहीं है। Now, एगमेमनन जो बुक है उसमें उन्हें ग्रीक वर्ड्स सीखने पड़ते हैं, और गलती से अगर उन्होंने मिस्टेक कर दी सो अगेन दे हैव टू गो फॉर 50 लाइंस एट वंस। वंस अगेन उनको फिर से 50 लाइंस करनी पड़ती है। सो दैट इज अ हेक्टिक वर्क दे हैव टू डू व्हाइल रीडिंग दिस बुक। On criticizing the book, Frank tells him that you are sounding a little bit about Mr. Crocker Harris. Further, Frank asks him if he is staying in school as a punishment, to which Taplow replies that he is in the school on the last day of the term due to extra work. Now, जो बुक को क्रिटिसाइज करता है एगमेमनन को, तो वो बोलता है कि तुम थोड़ा सा मिस्टर क्रॉकर हैरिस को शायद पसंद नहीं करते, और क्या वो एज अ पनिशमेंट वो यहाँ रुका हुआ है। Now he was ill last week due to which he was absent for a day, for which he is compensating now by doing extra work. So बताता है कि वो एक्स्ट्रा वर्क के लिए यहाँ रुका हुआ है, और पिछले हफ्ते वो शायद बीमार पड़ गया था और वो काम नहीं कर पाया था, उसी काम को पूरा करने के लिए वो अभी यहाँ रुका हुआ है। He further says that he feels that Mr. Harris also has extra work himself because he is leaving tomorrow for good. Harris didn't have any extra work, and yet with such a good weather he has to come to school. He also adds that he wanted to play golf at that moment. Now उनके बीच में जो बात हो रही है उसमें बताते हैं कि वेदर काफ़ी अच्छा है और उसे बाहर जाके खेलना पसंद है, बट उसे वो एक्स्ट्रा वर्क के लिए यहाँ स्कूल में रुकना पड़ रहा है। Now Frank comforts him by saying that he will get his removed tomorrow due to the extra work he is doing for Mr. Harris. Taplow is unsure of this and tells him that this might work for other teachers, but Mr. Harris is different. He doesn't give a student a remove for doing extra work. Taplow also asks Mr. Harris about his remove, to which the master gave an astonishing answer. Now, जो फ्रैंक है वो कहते हैं कि तुम्हें कल तो रिमूव जो रिजल्ट है वो तो मिल ही जाएगा, ये एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हो इसकी वजले। Now Taplow कहते हैं कि ये श्योर नहीं है कि ये जो मैं काम कर रहा हूँ इसके बदले मुझे वो रिमूव वो रिजल्ट मिल ही जाएगा, क्योंकि मिस्टर क्रॉकर हैरिस जो हैं वो बाकी मास्टरों के जैसे नहीं हैं। Frank asks him what Mr. Harris told him upon being asked about his remove. Taplow imitates Mr. Crocker Harris and told him exactly what his master answered him. Now यहाँ पे Frank जो हैं अब उससे पूछते हैं Taplow से कि जब तुमने अपने result remove के बारे में जब उनसे पूछा तो उन्होंने क्या कहा, तो यहाँ पे Taplow उनकी जो वॉइस है उसको इमिटेट करता है और उन्होंने क्या कहा, माई डियर Taplow, आई हैव गिवन यू एग्जैक्टली वॉट यू डिजर्व, नो लेस एंड सर्टेनली नो मोर, डू यू नो सर, आई थिंक नाउ दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ Taplow। ये जो वर्ड्स उसने Taplow ने कहा ये क्रॉकर हैरिस के वर्ड्स हैं जो वो इमिटेट करता है। Taplow फील्स दैट ही माइट हैव मार्क्ड हिम डाउन फॉर टेकिंग एक्स्ट्रा वर्क बिकॉज ही डजंट हैव human feelings. Then he realized that he has said too much. और Taplow को लगता है कि वो जो इसे ये एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ रहा है माइट बी मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने इसको निगेटिवली लिया हो और इसके बदले उसके निगेटिव मार्क्स दिए हों, क्योंकि वो उसको लगता है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस के अंदर ह्यूमन फीलिंग्स नहीं है। तभी उसको रियलाइज होता है कि उसने कुछ ज़्यादा ही कह दिया है। Therefore he apologizes to Frank.
Frank asks him to repeat what he just said about Mr. Harris, and he starts imitating him again. Frank tells him that his imitations is not close to Mr. Harris' way of saying things, and he told him to read his book. Now Frank जो है उससे वो दोबारा पूछते हैं कि वो एक बार फिर से repeat करे कि Mr. Crocker Harris ने क्या कहा था. So again वो उसको फिर से repeat करता है, उनकी same tones में बोलने की कोशिश करता है. My dear Taplow, I have given you exactly what you deserve, no less and certainly no more. So ये भी बताता है कि वो जो ये sound है वो Frank बोलते हैं कि वो उनके आसपास भी नहीं है, ये Mr. Crocker Harris जैसा sound नहीं है, और उसको अपनी book पढ़ने के लिए फिर से बोलते हैं जो कि उसे एसाइलस पढ़ना है. फ्रैंक आस्क्स हिम एट व्हाट टाइम डिड मिस्टर हैरिस आस्क हिम टू कम टू स्कूल. टैप्लो टोल्ड हिम 6:30. फ्रैंक सजेस्टेड हिम टू गो एंड प्ले गोल्फ फॉर अ लिटिल व्हाइल एज ही वुड बी 10 मिनट्स लेट. टैप्लो रिफ्यूजेस एज ही इज अफ्रेड ऑफ व्हाट वुड हैपन इफ ही शोज अप इन हिज एब्सेंस एंड ही माइट फॉलो हिम होम. नाउ फ्रैंक टैप्लो से पूछते हैं कि कितने टाइम तुम्हें यहाँ बुलाया गया है, तो वो बताता है कि 6:30. तो फ्रैंक उसको सजेस्ट करते हैं कि तुम जाके 10 मिनट तुम क्या कर सकते हो, गोल्फ खेल सकते हो. बट टैप्लो को डर है कि अगर वो यहाँ से चला गया और मिस्टर क्रॉकर हैरिस आ गए तो फिर वो मुसीबत में फंस जाएगा, वो उसको घर तक खोजने चले जाएंगे. Frank tells him that he is a little jealous of Mr. Harris because of the effect he has on all the boys in the form. He asks him if Harris beats his students, to which Taplow says that no, he is not someone who derives pain by hurting others. There are one or two other teachers like that. Frank asks him to be more specific and he explains to him the meaning of saddest. Frank asks him what he was saying about other masters. Now Mr. Crocker Harris ke students pe kafi zyada prabhav hai, aur isliye Frank jo hai wo kehta hai ki wo Mr. Crocker Harris se thoda sa jealous feel karta hai. Maybe jo students hai wo Mr. Crocker Harris ko zyada pasand karte honge. So wo kehta hai ki Taplo unko justify karta hai ki wo aise bilkul nahi hai, wo saddest नहीं है. ना साइडियस्ट का मतलब वो होता है कि जो लोग दूसरों को कष्ट देते हैं और उस कष्ट से उन्हें खुशी मिलती है, उनको साइडियस्ट कहा गया है. सो टैप्लो कहता है कि वो साइडियस्ट टाइप के पर्सन बिल्कुल नहीं है, एक्सेप्ट हिम कुछ एक दो ऐसे मास्टर हैं जो साइडियस्ट हैं. तो फ्रैंक उनसे पूछता है कि वो स्पेसिफिक उनके नाम अगर वो बताएं कि वो लोग कौन हैं. Taplow explains to him that there are many teachers in the school whose names he will not take, but they are saddest. They think that the boys don't understand a thing, but Frank is different from them, as he is young and he is from a science background and must know about sadism. Now Taplow वो नाम तो नहीं बताता है, but कहता है कि कुछ masters जो हैं वो saddest हैं यहाँ पे, और फ्रैंक उनमें से नहीं है क्योंकि वो साइंस बैकग्राउंड से है और वो अच्छे से सैडिज्म क्या होता है वो समझ सकते हैं. फ्रैंक इज अ सरप्राइजिंग टोन एक्सक्लेम्स अबाउट द कंडीशन ऑफ द स्कूल. टैप्लो गोज ऑन रेंटिंग अबाउट मिस्टर हैरिस. ही सेज दैट मिस्टर क्रॉकर हैरिस इज नॉट अ सैडिएस्ट एंड येट ही हैज नो फीलिंग्स. ना वो बताता है कि जो क्रॉकर हैरिस हैं वो सैडिएस्ट तो नहीं है, बट उनके अंदर कोई ह्यूमन फीलिंग भी नहीं है. ही इज अ टाइप ऑफ पर्सन हु माइट हेट इट व्हेन पीपल लाइक हिम. ही फर्दर सेज दैट ही डज नॉट नो अबाउट एनी मास्टर देयर हु डज नॉट लाइक बीइंग लाइक्ड. नाउ टैप्लो बताता है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस ऐसे हैं कि अगर उन्हें तुम पसंद करो, लाइक करो, तो वो तुम्हें वो हेट करेंगे. और वो कहते हैं कि शायद ही कोई ऐसा मास्टर होगा जिनको लाइक करने पे वो तुम्हें हेट करें. फ्रैंक मॉक्स हिम एंड सेज ही हैजंट सीन एनी स्टूडेंट यूजिंग दिस क्वालिटी फॉर हिज ओन पर्पस. टैप्लो एग्रीज एंड कॉल्स मिस्टर हैरिस क्रॉक अगेन, टू विच फ्रैंक करेक्ट्स हिम बाई सेइंग हिज फुल
नेम. यहाँ पे टैपलो बाय मिस्टेक या जानबूझ के वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस को क्रॉक बुलाता है. सो फ्रैंक उसको करेक्ट करता है कि बोले मिस्टर हैरिस क्रॉक नहीं, मिस्टर क्रॉकर हैरिस, वो नाम को सही करता है. टैपलो करेक्ट्स हिमसेल्फ एंड एडमिट दैट ही स्टिल लाइक्स हिम एंड ही कैनॉट हेल्प इट. और कहते हैं कि वो नाम जो उसने क्रॉक बोला, इट डजंट मीन कि वो उसको पसंद नहीं करता है. टैपलो मिस्टर क्रॉकर हैरिस को बहुत पसंद करता है. समटाइम्स मिस्टर हैरिस सीज इट एंड ही रिंकल्स इवन मोर, टू विच फ्रैंक रिप्लाइज दैट ही मस्ट बी एग्जाजरेटिंग. नाउ मिस्टर फ्रैंक जो है वो कहते हैं कि तुम इन बातों को कुछ बढ़ा चढ़ा के कह रहे हो. टैपलो सेज फर्दर दैट वन डे मिस्टर क्रॉकर हैरिस क्रैक्ड वन ऑफ हिज क्लासिक जोक्स टू विच नो वन लैफ्ड. नाउ एक इंसिडेंट है जो टैपलो बताता है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने क्लास में एक जोक सुनाया बट कोई भी हंसा नहीं. ही अंडरस्टूड दैट द जोक वॉज मीन टू बी फनी एंड लाफ्ड एनी वे बिकॉज ही वॉन्टेड टू बी पोलाइट एंड टू फील सॉरी फॉर हिम मेकिंग सच पुअर jokes. He doesn't remember what the joke was and asks Frank to suppose he cracked a joke right away and asks him to laugh. Now टैपलो बताता है कि क्लास में जो क्रॉकर हैरिस ने जोक सुनाया कोई भी हंसा नहीं, पर टैपलो ने क्या किया, वो थोड़ा सा हंसा ताकि वो उनको मिस्टर क्रॉकर हैरिस की जोक पे टैपलो हंस देता है. तो टैपलो से क्रॉकर हैरिस पूछते हैं कि जो तुम हंस रहे हो, मुझे खुशी हुई कि तुम्हें लैटिन वर्ड समझ में आया है. सो नाउ यू स्टैंड अप एंड एक्सप्लेन द जोक टू द होल क्लास. जो बाकी क्लास नहीं हंसी है उनके लिए तुम जोक को एक्सप्लेन करो ताकि वो भी क्या कर सकें, इस चीज़ को समझ सकें. ये जो तुम्हारी खुशी है उसको वो भी खुश हो सके, उस तुम्हारे साथ उनको शेयर कर सकें. ही इमिटेटेड हिज टीचर अगेन एंड टोल्ड फ्रैंक वॉट हिज रिएक्शन वॉज वेन ही लाफ्ड एट हिज जोक. मिस्टर क्रॉकर हैरिस आस्क्ड हिम टू एक्सप्लेन द जोक टू द रेस्ट ऑफ द फॉर्म एज ही वॉज द ओनली वन लाफिंग इन द क्लास. एज ही वॉज सेइंग दिस द डोर ऑफ द क्लास रूम ओपेंड एंड मिली द वाइफ ऑफ मिस्टर क्रॉकर हैरिस entered the class. She was a thin woman who dresses smarter than the rest of the women who are wives of the schoolmasters. She was wearing a cap and was carrying a shopping basket. She closed the door as she entered and stood next to the screen watching both of them talking. They noticed her after a few seconds. As Frank was joking about telling the joke to others, he saw Millie and stopped talking. He turned around and was relieved by seeing her there and wished her hello. So Frank उसको कहते हैं कि वो जो joke है वो तुम अपने पास तक ही मत रखो, selfish मत बनो, वो दूसरों को भी बताओ ताकि लोग उसको सुन के हंसें. और इसी इतना वो जो बोल रहे थे तभी वो door खुलता है और वो आवाज़ से turn होके जब देखते हैं तो वो Millie होती है और वो थोड़ा रिलैक्स फील करते हैं कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस नहीं हैं. सी रिप्लाइड हेलो विदाउट एनी एक्सप्रेशन ऑन हर फेस एंड पुट हर बास्केट ऑन द साइड बोर्ड. टैपलो आस्क्ड फ्रैंक इन अ डेस्परेट टोन इफ सी हैड हियर्ड एनी ऑफ देयर कन्वर्सेशन. फ्रैंक थॉट दैट सी डिड बिकॉज सी वॉज स्टैंडिंग देयर फॉर क्वाइट सम टाइम. मिली टुक हर कैप ऑफ एंड हंग इट ऑन हॉल स्टैंड. नाउ फ्रैंक को थोड़ा सा टेंशन है कि वो जो बातें हैं वो शायद मिली ने सुन ली है. सो वो कंफर्म करने के लिए टैपलो से पूछते हैं कि क्या उसने उनकी बातें सुनी होगी. सो टैपलो कहता है कि सुनी होगी क्योंकि वो काफ़ी देर से वहाँ पे खड़ी हैं. टैपलो इज वरिंग स्टोन सेज इफ सी डिड हियर देम देन ही विल नॉट गेट हिज रिमूव एंड फ्रैंक टेल्स हिम नॉट टू थिंक टू मच. फ्रैंक क्रॉसेज द फायरप्लेस. नाउ टैपलो थोड़ा सा टेंशन में आ गया है कि अगर मिली ने उनकी सारी बातें सुन ली होंगी और वो अगर क्रॉकर हैरिस को बताएंगी तो उसको अपना रिमूव, अपना रिजल्ट नहीं मिलने वाला है. सो फ्रैंक कहते हैं कि इतना ज़्यादा उसके बारे में सोचें ना वो.
Millie picks up the basket from the sideboard and puts it on the table. She asks Taplow if he is waiting for her husband, to which he replies yes. She tells him he is at the bursar's and it might take some time. If she was in his place, she might have left. Taplow replies that he said he will come. As Millie unpacks the things from the basket, she suggests him to go for a quarter of an hour and then come back to check on him. Now मिली कहती है कि अगर वो उसकी जगह होती तो वो जाके बाहर से घूम के आ जाती, और मिली उसको कहती है कि तब तक तुम 15 मिनट के लिए शायद चाहो तो जाके घूम के आ सकते हो. Now as Millie unpacks the thing from the basket, she suggests him to go for a quarter of an hour and then come back to check on him. Taplow asks her if Mr. Harris comes back before him, then what will happen? Millie assured him that she will take the blame for this and takes out a prescription from the basket. She hands it over to him and asks him to bring medicine for her from the chemist. He agrees and crosses the door upright. Now Taplow worried है कि अगर वो जाता है और उस बीच में अगर मिस्टर क्रोकर हैरिस आते हैं देन वॉट, तो मिली उसको कहती हैं कि वो इसका ब्लेम वो अपने ऊपर ले लेंगी और उसको एक प्रिस्क्रिप्शन देती हैं कि ये जाओ और ये मेडिसिन केमिस्ट से लेके आओ, और जो Taplow है वो वहाँ से चला जाता है. सो हेयर वी कम टू द एंड ऑफ दिस चैप्टर. थैंक यू.